बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। और मैंने आप लोगों को 1 मई 2024 बुध की शॉर्ट वेदर अपडेट देने के लिए मुतवज्जा की है कि 1 मई बुध पाकिस्तान का मौसम कैसा रहेगा। तो पाकिस्तान के बेशतर मकामात पर मौसम साफ़ खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है। अलबत्ता कमज़ोर मगरबी सिलसिला कमज़ोर शिद्दत के साथ पंजाब के मुख्तलिफ़ मकामात और सियाती मकामात को मुतासर करेगा। तो पंजाब के चंद एक मकामात इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी के चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ हल्की बारिश के इम्कानात हैं, जबकि सियाती मकामात के भी कुछ ही मकामात में ही गरज चमक के साथ हल्की बारिश के इम्कानात रहेंगे, जबकि पहाड़ों पर बर्फ़बारी के मज़ीद कोई इम्कानात मौजूद नहीं है। मौसम साफ़ खुश्क रहेगा, जबकि बलूचिस्तान, सिंध बाशमूल कराची में भी इस दौरान मौसम साफ़ खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है।